भैया बहनी, ओ मेरी बहनी, आटा चावल सेब संतरा धनिया मिर्चा रुपया पैसा सोना चांदी बर्तन कोड़ा लहसन अंगा पंखा कूलर एसी फ्रिज लोहा लंगड़ सल्लम सेटा नीचर फर्नीचर मोबाइल जमीन जायदाद ले आवो। कौन है रे? अरे हम आए नक्कू, जो कुछ हो घर में ले आवो दे दे भाई हमें। अरे चल रे आगे बढ़ के देख, आज जा सवेरे सवेरे भग। अच्छा आटा ही दे दे, बीबी नहीं है घर में, कुछ नहीं मिल पाई अब। अरे हम बीबी नहीं मांग रहे हैं, हम तो आटा मांग रहे हैं, दे दे। सारे तुका उठाई भिकिया है, पखाना में बैठे हैं, बहुत जोर लगी है, नहीं तो तुका उछेल देते हैं। अबे नाश हो जाए तुम्हारो ना देव। भैया बहनी, ओ बहनी लैया माल पानी मेरी बहनी। काहे म्यूजिक बजा रहे हो? बहनी 100 रुपया दे दो। 100 रुपया? कोई भिखारी है या ट्रैफिक हवलदार है? बहन का करे, महंगाई इतनी है, कमला पसंद हो 5 रुपया मिलत करे, दिन में 5 बार तो खाते हैं हम, वही को खर्चा तो आप लोगन से निकली। तुम भिखारी नहीं हो, तुम हो ठग्गा, लोगन का ठगत घूम रहे, भागी जाओ यहाँ से, नहीं तो चप्पलन से सुताई करी। भैया बहनी, ओ ददुआ आए जाओ भैया, खातिरदारी कर दे कुछ हमारी। जहर है खाइयो? जहर ना है, बिरयानी हो तो दे दे फुल प्लेट। बिरयानी का तुम्हारे पापा रख दे रही हैं, तुम बहे वाले हो जो दिन में भीख मांगत और रात में पौआ पी के पड़ रहा, दफा हो जाओ। अरे ददुआ आई जमाना में पौआ कौन नहीं पियत, आप पुराने जमाना में जी रहे, पौआ नहीं पी तो रात हम नींद कैसे आई? बटावे टुका बे, जवान लड़ाई रो हमसे, मार मार सारे गाल लाल कर दी, चोर कहो। यार ऐसी बातें ना करो, हम तेरे यार हैं, यारी डोटी जा कहूँ और दिखाबो जाई के, काम धंधा करत ना है, भीख मांगत, एक चपोटा गुद्दी सूझ जाई तेरी। भैया बहनी आटा पैसा ले आवो, हम आएंगे तुम्हारे दरवाजा, दे दे। चप्पल है खैया, कतई गर्मा गर्म ताजी। बहनी रुपया हो तो दे दो, भला हो जाए तोड़ो हमारो। भला हो जाए तुम्हारो, तुम्हारे ऊपर तो भाला चलाऊं वाला है, बने हट्टा कट्टा घूम रहे, काम धंधा करके ना पैसा कमा पाओ। बहनी हमारो तो जहे काम है भीख मांगनो, जब आई काम में इतने रुपया मिल जात करे तो दूसरों काम काहे करें, आराम से भीख मांगत। अरे शर्म करो तुम, ऐसे की तरह हाथ बढ़ रहे तुम्हारे, कहूँ काम नहीं कर सकत, दूसरन के आगे हाथ फैलाओ, निकम्मा कहूँ। जो मजा भीख मांगन में है, वो मजा काम करन में कहाँ? तुम्हें कोई सूतन मालूम नहीं मिलो है, जिस दिन तुम्हारी सुताई हुई जही ना, उसी दिन तुम लाइन ना पाई जाइयो। अच्छा बहनी एक चीज मांगे दियो। हाँ बोलो कौन लियो, हमू तो सुना तुम्हें क्या चाहिए है। देखो बुरो मत बनियो, तुम हमें अपने सोने कंगन दे दो और साथ हम मंगल सूत्र दे दियो। सोने कंगन लियो? अरे